कभी ऐसा हुआ है कि आप किसी जरूरी काम से घर से बाहर निकल रहे हों और अचानक आपको या किसी और को छींक आ जाए। अक्सर लोग बोलते हैं, अरे अब काम रुक गया। छींक आ गई बुरा संकेत है। पर क्या सच में छींक आने का मतलब काम बिगड़ना है, या इसके पीछे कुछ और गहरा रहस्य छिपा है? आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं छींक आने का असली ज्योतिषीय और वैज्ञानिक संकेत, और आखिर क्यों हमारे बुजुर्ग इसको शुभ-अशुभ से जोड़ते थे। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि अंत में मैं बताऊंगा एक बोनस टिप जिससे आप बुरे संकेत को शुभ ऊर्जा में बदल सकते हैं। छींक और परंपरा का रिश्ता। भारत की परंपराओं में छींक को हमेशा एक सावधानी का संकेत माना गया है। पुराने समय में जब लोग यात्रा पर निकलते थे, उन्हें विश्वास था कि छींक आने का मतलब है ब्रह्मांड आपको किसी संभावित रुकावट या खतरे से आगाह कर रहा है। यानी छींक कोई नकारात्मक चीज नहीं थी, बल्कि एक चेतावनी थी कि रुको, एक पल ठहरो और फिर आगे बढ़ो। यही कारण है कि लोग कहते थे, छींक आ जाए तो कुछ सेकंड रुक जाओ फिर निकलो। ज्योतिषीय दृष्टिकोण। ज्योतिष के अनुसार छींक का सीधा संबंध ग्रहों और ऊर्जा प्रवाह से माना गया है। छींक आने के समय आपके चारों ओर की ऊर्जा बदलती है। यह संकेत हो सकता है कि आपका विचार या निर्णय किसी अदृश्य ऊर्जा से टकरा रहा है। अगर छींक एक बार आती है तो उसे सामान्य संकेत माना जाता है, लेकिन अगर छींक 2 या 3 बार लगातार आती है तो इसका मतलब है कि ब्रह्मांड आपको रोकने की कोशिश कर रहा है। शायद कोई बेहतर समय आने वाला है या कोई नकारात्मक परिस्थिति पास है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण। विज्ञान कहता है कि छींक एक रिफ्लेक्स एक्शन है। जब हमारे नाक के अंदर धूल, पराग या बैक्टीरिया जाते हैं तो शरीर उसे बाहर निकालने के लिए छींक का इस्तेमाल करता है। लेकिन दिलचस्प बात यह है, छींक के दौरान आपका दिल 1 सेकंड के लिए रुक जाता है और आपके शरीर की सारी ऊर्जा एक पल के लिए रिस्टार्ट होती है। यानी ज्योतिष में जिस ऊर्जा परिवर्तन की बात की जाती है, वो कहीं न कहीं वैज्ञानिक दृष्टि से भी सच है। छींक का समय और दिशा। अब बात करते हैं, छींक का समय और दिशा क्या बताती है। सुबह के समय छींक आना दिन के लिए सावधानी का संकेत है। किसी भी काम को करने से पहले थोड़ा रुकें, पानी पिएं और फिर आगे बढ़ें। अगर कोई और छींकता है जब आप निकलने वाले हों तो कुछ सेकंड के लिए ठहर जाएं, 3 बार गहरी सांस लें और फिर निकलें। अगर छींक दाईं तरफ से आती है, राइट नॉस्ट्रिल, तो इसे शुभ संकेत माना जाता है, क्योंकि दाईं दिशा को सूर्य और सकारात्मक ऊर्जा से जोड़ा गया है। अगर छींक बाईं तरफ से आती है, लेफ्ट नॉस्ट्रिल, तो यह संकेत हो सकता है कि आपको सावधानी से निर्णय लेना चाहिए। अब आता है आपका बोनस टिप। अगर आप किसी जरूरी काम पर जा रहे हों और छींक आ जाए तो घबराएं नहीं, बस शुभ संकेत में बदलने की यह क्रिया करें। अपनी जगह पर थोड़ी देर रुकें, फिर भगवान का नाम ले या श्री गणेशाय नमः का जाप करें और फिर 2 कदम पीछे जाएं, फिर आगे बढ़े। यह क्रिया नकारात्मक ऊर्जा को रोककर आपके रास्ते को सकारात्मकता से भर देती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में बताइए, क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि छींक आने के बाद कुछ बदल गया हो। No era amor.